सारोली पुलिस से विदेशी पिस्तलों चार मैगजीन અને જીવતા કારતૂસ સાથે એક ઇસમને ઝડપી પાડ્યો શહેરમાં શાંતિ અને કાયદો વ્યવસ્થાની પરિસ્થિતિ જાળવવા માટે સુરત શહેર પોલીસ સતત ચુસ્ત કામ કરી રહી છે પોલીસ કમિશનર અનુપમ સિંહ ગેલોત ખાસ પોલીસ કમિશનર સેક્ટર વન નાય પોલીસ કમિશનર ઝોન વન અને સહાયક પોલીસ કમિશનર બી ડિવિઝનના માર્ગદર્શન હેઠળ ગેરકાયદેસર હત્યાર ધરાવતા ઇસમો સામે કાર્યવાહી માટે ખાસ સૂચનાઓ અપાઈ છે આ સંદર્ભે સારોલી પોલીસ સ્ટેશનના પીઆઈ એસઆર વેકરિયા અને તેમની ટીમ પોલીસ સબ ઇન્સ્પેક્ટર

ले पिस्तल लेना नामना इस सब ने पी सर हाथ पांच दो हजार पच्चीस को न्यूल चेक पोस्ट में जो कि सारोली पुलिस स्टेशन के विस्तार में आता है उसमें वाहन चेकिंग के दौरान हमें एक बात मिली कि कडोतरा तरफ से एक आदमी जिसका नाम नवाब अली है वो सूरत शहर की तरफ आ रहा है और उसके पास दो पिस्टल है उसके कपड़े का रंग और जो कपड़ा उसने पहना था वो उसकी भी बातमी हमें मिली थी इसके जो बातमी के आधार पर हमने वहाँ पर डी स्टाफ सारोली डी स्टाफ और चेक पोस्ट की टीम को काफ़ी एक्टिवेटेड मोड में रखा था और हमें पता था कि ये इस टाइम पे आने वाला है इसके पास से जब हमने जब व्हीकल को हमने चेक किया तो उसके पास से दो देसी बनावट के पिस्टल्स मिले चार मैगजीन और दो लाइव राउंड बरामद हुए टोटल मुद्दा माल की वैल्यू इकतीस हजार एक सौ रुपये है जो पकड़ाया हुआ आरोपी है उसका नाम नवाब अली है और सन ऑफ दोस्त अली और ये बाड़ में राजस्थान का रहने वाला है और इसको जब पूछपरछ हमने किया तो इसको जो बंदूक जिसने दिया उसका नाम है लवकुश कुशवाहा और उसका अभी सर नाम नहीं पता है वो वैसे तो इसको बंदूक जो है वो मध्य प्रदेश में दिया गया लेकिन उसका एक्चुअल एड्रेस हमें नहीं अभी पता है ये वांटेड है और जिसको ये सूरत शहर में देने वाला था उसका नाम है नक्शा और ये सूरत शहर का रहने वाला है लेकिन सूरत शहर में इसकी एड्रेस इसको नहीं पता है तो इस ये दो आपनार और लेनार जो है इसको हमने वांटेड रखा है और इस पे हम आगे खोज कर रहे हैं इसलिए हमने आर्म फैक्ट के तहत और जीपीएट 135 के तहत केस रजिस्टर किया है और हम इसमें डीप में जाएंगे कि क्या इंटेंशन था कि दो पिस्टल्स और दो लाइव राउंड और चार मैगजींस के साथ बरामद हुए okay. कैमरामैन सैनल वीरानी सेते विशाल छेटा मानव प्रभा सूरत અમારા વિડીયો ની નવી નવી અપડેટ મેળવવા માટે સબસ્ક્રાઈબ કરો માનવ પ્રભા ન્યુઝ ચેનલ ને આઇકન ક્લિક કરો લેટેસ્ટ વિડીયો સૌથી પેલા મેળવવા માટે